वालेकुम ब्रदर्स, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमें मिली हुई थी गर्मियों की छुट्टियां कॉलेज से, तो आज वो छुट्टियां हो गई थी ख़त्म। तो आपका भाई गया हुआ था कॉलेज में और आज हमें कॉलेज वालों ने हमारा प्लानर भी दे दिया टेस्ट का। तो अब मैं जाने लगा हूँ अकेडमी। तो अकेडमी में जाकर पहले अपने टेस्ट तैयार करने हैं और उसके बाद जैसे ही छुट्टी होगी तो हमें यूसुफ को बुलाना है और उसके साथ मिलना है और दोस्तों के साथ भी हमें गपशप लगानी है। तो फ़िलहाल अभी तो चलते हैं अकेडमी की तरफ। तो निकल पड़े हम अपनी एकेडमी की तरफ। तो यूसुफ को मैंने बुलाया एकेडमी के लिए। यूसुफ तो कह रहा है मैंने एकेडमी जाना नहीं है। तो अब चलते हैं अपनी एकेडमी की तरफ। एकेडमी चलकर अपने टेस्ट तैयार करते हैं और फिर छुट्टी होगी तो फिर बुलाएंगे यूसुफ को। डर भी लग रहा है क्योंकि परसों वाले दिन एकेडमी गया था, कल मैंने दोबारा छुट्टी कर ली थी। आपको वजह तो पता होगी क्योंकि कुल खानी थी कज़न की। अब देखो क्या होता है। आज तो डर भी लग रहा है यार, कल छुट्टी कर ली थी। पहुँच गया हूँ एकेडमी, सामने है मेरी एकेडमी। तो चलते हैं एकेडमी में। तो आपसे मिलते हैं आप छुट्टी के बाद, ठीक है। एकेडमी से वापसी की तरफ काम आते हुए मुझे दोनों मिल गए नमूने। हाँ भी यूसुफ एकेडमी क्यों नहीं आया? मेरा क्या काम अकेडमी पढ़ना नहीं है। तो वापसी एकेडमी से हुआ था काम, एकेडमी से ज़रा काम घर भेजा हुआ है। तो वापसी पे नमूना मुझे मिल गया। हाँ भी मुनीफ सुनाओ क्या कर रहे हो दोनों बैठ के? हाँ क्या करना? मैं घर आया हुआ था ज़रा काम एकेडमी के लिए। घर क्या बता रहा है? घर थोड़ा सा काम भेजा टीचर ने, वो करने जा रहा हूँ। मेरा पूछे किसने? टीचर ने? नहीं बिल्कुल भी नहीं। तुझे मुँह को यहाँ मोहल्ले में कोई नहीं लगाता, तेरा एकेडमी वाले पूछेंगे हैं? तो यहाँ कोई मुँह नहीं लगाता। नहीं फिर यहाँ कोई मुँह नहीं लगाता, मोहल्ले वाले पूछेंगे हैं तुझे तुझे क्यों? हाँ ना। अच्छा चल शाम को फाइनली तो गाइस मुझे हो गई अब छुट्टी। तो मैं जा रहा हूँ यूसुफ के पास, उसे पिक करते हैं और बाइक निकालते हैं और थोड़ा सा काम है तो जाते हैं थोड़ा बाहर चल के थोड़ी बहुत चीज़ें उनका रेट लगवाना है। तो जाते हैं फ़ौरन यूसुफ के पास, उसे बुलाते हैं और कहते हैं कि चलो हमारे साथ। मैं जैसा कि आप लोग जानते हैं मेरा भाई है तो उसके बगैर तो मैं कहीं जाता नहीं हूँ। ये अलग बात है कि कल मैं चला गया था लेकिन फैमिली साथ थी, मजबूरी थी। तो अब उसे बुलाते हैं और लेके चलते हैं, ठीक है गाइस। मेरे लिए तो खुशी की बात यह है कि मेरे कज़न की आ गई अभी कॉल। तो अभी तो वो आ रहा है, पहले करेंगे हम अपनी एकेडमी का काम, उसके बाद अपने कज़न के साथ बैठेंगे, गपशप उसके साथ भी लगाएंगे। मुझे तो इतनी खुशी हो रही है, भाई टाइप है मेरे और भाई आ रहा है मेरा, उसके साथ रहना अब, ठीक है। तो सामने यूसुफ भी मिल गया है, वो सामने यूसुफ बैठा हुआ है। जैसा कि ये बोलता था कि मैं लोफरबाजी नहीं करता, तो ये दोनों आपको गली के हर मोहल्ले पे नज़र आ जाएंगे, ठीक है। तो यूसुफ भी मिल गया है। आओ यार यूसुफ ज़रा चलना है बाइक पे, थोड़ा बहुत एकेडमी का काम है, अभी आ रहे हैं। आप भी चलोगे आकाश भाई साथ? बताएं चलना पसंद करेंगे? चल लेंगे। और सुनाओ, थोड़ा हाथ शाथ भी ला दो, अपना इंट्रो दे दो यार, तमाम भी जान जाएगी हमारे आकाश भाई को। चलोगे यार? क्या बोल रहे हो? तो चलोगे अब साथ? कितना यार बस यहीं तरफ रूपपुरे तक जाना है। आकाश भाई को उन चीज़ों को पता होगा यार, थोड़ी बहुत चीज़ों का रेट लगवाना है। क्या ख्याल है, चलोगे? चलो फिर चलते हैं, चलें बाइक निकालते हैं। फ़िलहाल तो निकाल लिया मैंने बाइक। टीचर ने पहली दफ़ा कोई भरोसा करके काम बोला है, अल्लाह करे ख़राब ना हो ये काम मेरा और हो जाए। बाकी अब चलते हैं, सामने यूसुफ लोग भी बैठे हुए हैं, थोड़ा सा ही काम है वो करके और के पास भी पहुंच गया। तो चलें यार, चलें चलो यार अब चलते हैं। टीचर ने पहली दफ़ा कोई काम बोला मुझे, वो भी भरोसा करके अल्लाह करे ख़राब ना हो और काम हो जाए। थोड़े बहुत चीज़ों की प्राइस लगवानी है यार, चलें यार। ये कहाँ पर जाना पड़ेगा यार? अब सबसे मज़े की बात तो ये, मेरा जो दोस्त है बड़ा राहिम, वो भी अब मेरे कॉलेज में लग गया है। अब रोज़ उसे भी व्लॉग में लाया करेंगे इंशाल्लाह। तो है तो बहुत हरामी। कैसे भाई यूसुफ? मोटू कैसा है? मोटू कैसा है? राहिम टीचर का बेटा। नहीं यार नहीं यार वो बहुत अच्छा बंदा है, अगर आप लोग भी उससे मिलोगे ना यार आप कहोगे नाइस बंदा है, लेकिन मजाक भी बहुत करता है वो। तो कल से तो वो मेरे कॉलेज जाएगा, उसने अपना ट्रांसफ़र मुस्लिम कॉलेज में करवा लिया। तो देखो अब कल उसका पहला दिन है कॉलेज में, उसका कैसा गुजरता है। अभी तो दिया डांट, वो कह रहे हैं अच्छा हम किसी चीज़ का अंदाज़ा लगा नहीं सकते, उन्होंने तो दिया मुझे डांट। वो कह रहे हैं जब तक चीज़ सामने ना हो हम किसी चीज़ का रेट लगाते हुए, उन्होंने एक अंदाज़ा बता दिया कि 4,000 5,000। जी भाई यार आप बनवा लो यार बस। क्या नाम है आपका? ओके यार आप
बस यार, और ठीक हो? ओके यार, बाकी अब देखते हैं आगे भी कोई लगा दे रेट फिर तो अच्छी बात है, लेकिन लगा कोई नहीं रहा। तो अब 3-4 जगह तो और भी पता किया है वहाँ तो देखो अब यार बताते हैं क्या किया, लगा कोई नहीं रहा रेट देखो। और भाई आपकी नज़र में उसकी जगह है देखो यार, और कोई नहीं है जिन्होंने लगवाया उन्होंने तो पहले पहले बैठाते हैं या मम्मी ना लेके लोग किसी चीज़ का रेट लगाते नहीं है। बाकी यार यही का सामान था, उन्हें उनकी किलो का रेट बता दिया और यही बता दिया कि दाम भी बढ़ी है। बाकी 29 किलो का रेट जो था वो बता दिया, कुछ का लगा कुछ का लगा नहीं है। तो अब जा रहे हैं घर की तरफ। और भी यूसुफ अभी क्या कर रहे थे आप? कुछ खड़ना भी जोर में क्या? वो क्या कर रहे थे? क्या वो क्या वो बाकी तो अब यार घर भी पहुंचने वाले हैं यार। आगे चलो, आगे आगे वापस आ रहे हैं, तीनों वापस आ रहे हैं। फाइनली तो ब्रदर्स मैं पहुंच चुका हूँ अब घर। जितने भी काम थे मैंने कर लिए, अकेडमी का भी छोटा सा काम था मैंने वो भी कर लिया। दोस्त तो चले गए हैं घर और अब सुबह मैंने जाना है कॉलेज की रूटीन तो आपको पता ही है। तो मैं आता हूँ 12:30 बजे। तो सुबह मेरे एक दोस्त ने भी एडमिशन लिया है तो इंशाल्लाह आपको सुबह अगर वो आया तो उससे भी मिलवाएंगे। बाकी जैसा कि मैं हर व्लॉग में कहता हूँ कि नमाज़ और कुरान लाजमी पढ़ा करें और दुरूद शरीफ भी पढ़ लिया करें। बाकी आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो को व्यू करने के लिए और वॉच करने के लिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना। ओके, अल्लाह हाफिज़।